ना भी नहीं आता है, जितना समझ में आएगा उतना ही नाम बोल सकता हूँ और हर भाषा का ज्ञान भी नहीं है। इसलिए आप सभी का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। प्रशांत जी और कन्नन जी, रफ़ीक, सिनू जी और रंगनाथन जी, क्षमा कीजिए आपका नाम किसी और भाषा में है। आपने अगर परमपिता के पैगाम को समझा है, सुना है, तो आपसे यही निवेदन है कि यहाँ पर किसी प्रकार की भी कोई सीमा नहीं है। परमपिता का संदेश पूर्ण विश्व के लिए है, मनुष्य जाति के लिए है। ना तो भाषाओं का कोई बंधन है और ना ही किसी प्रकार के शरीर का कोई बंधन है। जीवात्मा के उद्धार के लिए है। प्रत्येक शरीर के अंदर मनुष्य के वो परमपिता ने दिया हुआ चिराग है जिसको प्रज्वलित करना है। मनुष्य के शरीर में ही है और किसी शरीर में नहीं है, इसलिए ये सभी के लिए है। चाहे कोई समझता हो कि मैं इस योग्य नहीं हूँ, तो अपने आप को ही योग्य बनाना है। परमपिता के कोई तपस्या नहीं है, कोई पूजा नहीं है, कोई धर्म ग्रंथों का समझना नहीं है, समझाना नहीं है। ढोला जी, सुरेश कुमार जी, तो आप सभी ने अपनी अनमोल सांसों का योगदान दिया है। मैं आप सभी का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ, स्वागत करता हूँ। परमपिता से यही निवेदन करता हूँ, परमपिता आप सभी पर, आप सभी के परिवार पर, मिलने वालों पर, आप सभी के रिश्तेदारों पर अपनी असीम रहमत बनाए रहे। और आप भी परमपिता से निवेदन कीजिए, प्रार्थना कीजिए कि हम आपके बच्चे हैं, हम आपको नहीं जान पाते, नहीं महसूस कर पा रहे। आप रहमत कीजिए, बख्शिश कीजिए, कृपा कीजिए। हम आपको समझ जाएं, जान जाएं, हम आपको देख लें, हमारी दूरी आपसे मिट जाए। जो हमें जीवन आपने दिया है इसका मोल पड़ जाए, यही आप परमपिता से प्रार्थना करें। और परमपिता के इस संदेश को आप आगे से आगे पहुंचाते रहें। परमपिता का ये संदेश सभी के लिए कल्याणकारी है। ये ना सोचें कि मैं तुच्छ हूँ, मैं गरीब हूँ, मैं मालदार हूँ, ये ना सोचें। जीवात्मा का अगर कोई दौलत है तो केवल परमपिता है। संसार की दौलत प्राप्त करने के बाद, संसार के रुतबे प्राप्त करने के बाद अगर ये सोच लेते हैं कि जीवन में हमने बहुत कुछ प्राप्त कर लिया है, तो समझिए जीवन तो बहुत लंबा है। कहाँ प्राप्त किया है? प्राप्त तो उसको कहते हैं जहाँ से जीवन ही पूर्ण हो जाए, उसके बाद वो यात्राएं समाप्त हो जाएं। वरना जिस प्रकार से अगर कोई ये सोच ले कि मैंने 1000 रुपये कमा लिए, ये मेरे जीवन के लिए पूर्ण है, तो ये संभव नहीं है। बहुत कुछ कमाना है फिर तो इसलिए कमाई वो करें जो वास्तव में, जिसको कमाने के बाद कुछ और कमाना ही बाकी ना हो। इसी के साथ परमपिता के संदेश को आगे आप सभी तक पहुँचे ना पहुँचे, यहाँ से किसी प्रकार से कोई कहा नहीं जाएगा, क्योंकि झूठ
अपना जाल फैलाए हुए है, नहीं चाहता वो परमपिता के संदेशों को आप सुने। झूठ की शक्ति संसार में कम हो, एक दिन ये संसार से झूठ विदा हो जाए, ये कलयुग विदा हो जाए, शैतान विदा हो जाए, नहीं चाहता ये। इसलिए जो भी अपने आप को बचा सकते हैं बचा लें। इस शरीर को छोड़ने के बाद भी जीवन जारी रहता है, ये ध्यान रख के अपने आप को समझाएं, मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ। जो भी कुछ आप तक मैसेज पहुँचे हैं उस पर विचार करें गंभीरता से। ये मनोरंजन के लिए जीवन नहीं मिला है। इस जीवन में यदि हमने ये चिंतन कर लिया, परमपिता की प्राप्ति कर ली, तो उसके बाद उस प्रकार से जीवन को जिए जिससे परमपिता से दूरी ना बने। जो दूरी मिट चुकी है वो आगे को दूरी ना बने। इसी के साथ आप सभी का, इससे पहले आप सभी तक ये पहुंचा दूं बात। इसके अलावा परमपिता का जब भी पैगाम लाइव होता है, प्रतिदिन होता है, वो सभी YouTube पर अपलोड कर दिया जाता है। वहाँ पर भी परमधाम स्टेशन चैनल को 3 बार हैक किया जा चुका है, जो वास्तव में इस झूठ के ही शक्ति के कारण होता है। तो वहीं पर अब परमधाम स्टेशन न्यू अपलोड किया गया है YouTube पर। वहाँ पर भी परमपिता के संदेशों को आप निरंतर सुनते रहेंगे, क्योंकि यहाँ से टूटे वहीं मिलते हैं और वहाँ से टूटे सीधे अपने परमपिता, अपने मालिक में मिलते हैं। आज हम जो भक्ति, पूजा, इबादत, प्रार्थनाएं संसार में आए महापुरुषों के, देवी देवताओं की जो भी करते हैं, वो वास्तव में सभी की जगह उपस्थित हैं। यह अंधकार है कि हम उनको अलग समझते हैं, क्योंकि जो शरीरों में नहीं आते वो अपने मूल को प्राप्त होते हैं। और जब मूल को प्राप्त होते हैं तो पत्तों को पानी लगाना कहाँ तक समझदारी है। एक जड़ को पानी लगाते हैं, एक पत्तों को। तो विशेषता और सफलता किस में होती है, इसको हम सभी जानते हैं। तो YouTube पर भी परमधाम स्टेशन न्यू सर्च करके परमपिता के पैगामों को देखें, सुने। ज़रूरी नहीं है लाइक करें, ज़रूरी नहीं है सब्सक्राइब करें। बस इतना होगा सब्सक्राइब करने से कि आपको पता चल जाएगा कि कोई वीडियो अपलोड हुई है। तो उसके लिए भी क्या ज़रूरत है, जब देखना ही है तो देख सकते हैं। सब्सक्राइब की भी क्या आवश्यकता है। अगर एक बार डाउनलोड कर लें तो बार बार अपने नेट के पैसे क्यों खर्च करने हैं। उसको देखें, 4 को और दिखाएं, 4 तक और पहुंचा दें। बहुत सस्ता सौदा परमपिता का दिया हुआ, बहुत सरल तरीका परमपिता को दिया हुआ, और दौलत वो प्राप्त हो रही है जो संसार में कितना भी प्रयास कर लें, कितने भी धन दौलत लुटा दें, नहीं होती। इसी के साथ परमपिता से यही निवेदन है, आप सभी पर अपनी असीम रहमत बनाए रहें। इसी के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।